एवरीवन, कैसे हो आप लोग सब। आशा होगी आप लोग अच्छे ही होंगे। वेलकम टू माय चैनल BMC। जैसा कि हम प्रीवियस वीडियो में बताए थे कि किस तरीके से बॉडी सर्कुलेट्स कर रही थी, उसका किस तरीके से बॉडी सर्कुलेट हो रही थी और किस तरीके से उसमें कौन कौन से ऑर्गन इंक्लूडेड थे, किस टाइप से सर्कुलेशन था, वो प्रीवियस वीडियो में हमने बताया था। अब नेक्स्ट वीडियो है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड किस तरीके से प्रोड्यूस होता है और इसका क्या मेजरमेंट्स होता है और इसे हम क्यों करते हैं, यानी इसका क्या इम्पोर्टेंस है, तो अच्छे से हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो मेरे चैनल को रेड को टच कीजिए और घंटा को बजाइए, ठीक है। यानी लेट्स टू द कम पॉइंट, यानी लेट्स द स्टार्ट नाउ। यानी हार्ट साउंड क्या है? हार्ट साउंड है यानी हार्ट साउंड आर द साउंड जो प्रोड्यूस होती है मैकेनिकल एक्टिविटी। यानी हार्ट में दो एक्टिविटी होती है, एक होती है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जिसमें पेसमेकर इम्पोर्टेंट रोल निभाता है, और एक ये होती है मैकेनिकल एक्टिविटी। इससे प्रोड्यूस होता है हार्ट साउंड। और इसमें किन फैक्टरों से हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो रही है, तो उन फैक्टर्स हैं, यानी सबसे पहले फैक्टर्स है प्रोड्यूस हो रही है फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू द कार्डियक चैम्बर। यानी जो कार्डियक चैम्बर है, कितने कार्डियक चैम्बर है? 4 चैम्बर होते हैं, जैसा कि प्रीवियस वीडियो में बताए थे। दूसरा है कॉन्टैक्ट ऑफ कार्डियक साइकिल, यानी कॉन्टैक्ट कर दी है कार्डियक साइकिल, यानी कॉन्टैक्ट रिलैक्स। तो क्लोज, और दूसरा होता है क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वाल्व, यानी क्लोज होते हैं खुल जाते हैं, क्लोज होते हैं खुल जाते हैं, यानी वाल्व के खुलने से भी हमारी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। यानी इसमें इंस्ट्रूमेंट होता है स्टेथोस्कोप, यानी जो हम ईयर होती है, ठीक ना, उसे प्लेसिंग करती है चेस्ट पर, और ये जो स्टेथोस्कोप के द्वारा हम उसको मेजर्स करते हैं हार्ट साउंड को। यानी हार्ट साउंड ग्राफिकली तौर पर भी हम रिप्रेजेंट होती है, और उससे ये पता चलता है कि इसमें कौन सी कार्डियक डिसीजेस हैं, उससे ये पता चलता है। तो यानी 4 टाइप की हार्ट साउंड होती हैं, यानी फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकंड हार्ट साउंड को क्लासिकल हार्ट साउंड होती है, और थर्ड होती है हार्ट साउंड और फोर्थ हार्ट साउंड, ठीक है। तो यानी इम्पोर्टेंस क्या है, जिस तरीके से हम बताए थे डायग्नोसिस में जब करते हैं तब हम हार्ट साउंड यानी अल्टरनेशन में हार्ट साउंड होगी तो इंडिकेटेड करेगी कार्डियक डिसीजेस, ठीक है। यानी यहाँ तक क्लियर हुआ? कोई पॉइंट ऐसा हो इसको फिर से रिपीट कर देते हैं। यानी हार्ट साउंड क्या है? मैकेनिकल एक्टिविटी है। मैकेनिकल एक्टिविटी होती है ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल के दौरान, यानी कार्डियक साइकिल के दौरान जब मैकेनिकल एक्टिविटी होती है तब हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। यानी 4 टाइप्स होती है, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ। फर्स्ट एंड सेकेंड को क्लासिकल हार्ट साउंड कहते हैं। इतने में कोई डाउट? यानी फर्स्ट हार्ट साउंड क्या होती है, इसका क्या है, हम इसको एक एज ए प्रेजेंटेशन के तौर पर पढ़ेंगे। यानी ये कब अकर्स हो रही है, इसका करेक्टर क्या है, ये इसका ड्यूरेशन क्या है, इसका कॉजेस क्या है, इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, इसमें ECG से इसका क्या संबंध है, ये चीज़ इन हेडिंग को मेंटेन करके पढ़ेंगे। यानी हेडिंग को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। तो यानी फर्स्ट हार्ट साउंड है, ठीक है। फर्स्ट हार्ट साउंड अकर्स ड्यूरिंग होती आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड। जब हम कार्डियक साइकिल पढ़ेंगे तब वहाँ पर आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड होता है, तब उस टाइम ये प्रोड्यूस होती है, और इजेक्शन पीरियड में होती है, ठीक है। करेक्टरिस्टिक्स है, ये लॉन्ग होती है, सॉफ्ट होती है और लो पिच्ड होती है, और इसे रिजेंबल इसका वर्ड होता है लव। क्या होता है? लव, ठीक है ना। इसका ड्यूरेशन होता है यानी 0.10 से 0.17 सेकेंड होता है, और इसका कॉजेस होता है क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। यानी एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व हम बताए थे राइट एंड लेफ्ट होते हैं, उसके खुलने से और बंद होने से, क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के होने से ये फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। और फिर इसका फ्रिक्वेंसी क्या होगी? 25 to 45 साइकिल पर सेकेंड होगी, और ECG क्या होगी? R वेव को ये रिप्रेजेंट करेगी, यानी किसको करेगी? R वेव को।
यानी अच्छे से क्लियर हुआ। सेकेंड हार्ट साउंड अकर्स ड्यूरिंग प्रोटोडायस्टोल। प्रोटोडायस्टोल होती है पार्ट ऑफ आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशंस, और ये करेक्टर्स होता है शॉर्ट होती है, शार्प होगी और हाई पिच्ड होगी, और कॉजेस होता है इसका क्लोजर ऑफ सेमिलूनर वाल्व। क्या होता है? क्लोज होगी सेमिलूनर वाल्व। जैसे कि हम प्रीवियस वीडियो में बता चुके हैं कौन से सेमिलूनर वाल्व होते हैं, कौन से एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व होते हैं। ये जो होती है सेकेंड हार्ट साउंड क्लोजर ऑफ सेमिलूनर वाल्व के दौरान प्रोड्यूस होती है। इसकी फ्रिक्वेंसी होती है 1 to 6 पर सेकेंड होती है, और ECG इसकी टी वेव होती है। थर्ड हार्ट साउंड, थर्ड हार्ट साउंड क्या कहती है? थर्ड हार्ट साउंड है अकर्स ड्यूरिंग करेगी रैपिड फिलिंग फेज, किसमें करेगी? रैपिड फिलिंग, और करेक्टरिस्टिक होगा लो पिच्ड होगा, कॉजेस होगा रशिंग ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स में होगा, ड्यूरेशन होगा 0.07 to 0.110 सेकेंड के लिए होगी, फ्रिक्वेंसी होगी 1 to 7 साइकिल पर सेकेंड, ECG होगी बिटवीन करेगी टी वेव एंड पी वेव के अल्टरनेट। यहाँ तक क्लियर? थर्ड हार्ट साउंड क्लियर। फोर्थ हार्ट साउंड क्या है? फोर्थ हार्ट साउंड आकर्स ड्यूरिंग करेगी आर्टियल सिस्टोल होगा। जब कार्डियक साइकिल पढ़ाएंगे तो और अच्छे से हार्ट साउंड तुम्हारा क्लियर होगा, वहाँ से हम कोरिलेट भी करेंगे उस चीज़ को। करेक्टराइज्ड है इनऑडिबल होती है ये, कॉजेस होती है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ आर्टियल मस्कुलेचर, यानी आर्टियम की जो मसल होती है उसमें मस्कुलेचर होती है, उसी के दौरान कॉन्टैक्ट जब करता है आर्टियल की जो मसल होती है कॉन्टैक्ट करती है तब उस टाइम प्रोड्यूस होती है। फिर ड्यूरेशन होता है 0.02 से 0.04 सेकेंड इसका ड्यूरेशन होता है। फ्रिक्वेंसी होता है 1 to 4 साइकिल पर सेकेंड होता है। ECG होता है बिटवीन, यानी ECG का इसका रिलेशन है बिटवीन पी वेव एंड क्यू वेव के, यानी ECG क्या है? बिटवीन पी वेव एंड क्यू वेव। इतना क्लियर हुआ, यानी फोर्थ हार्ट साउंड क्लियर। और इसको मेथड है स्टडी ऑफ हार्ट साउंड का, किस तरीके से स्टडी करते हैं। सबसे पहले हमने बताए थे, यानी मेजर्स करेंगे स्टेथोस्कोप से, और फिर उसके बाद माइक्रोफोन, सेकेंड है बाय द यूजिंग ऑफ माइक्रोफोन और फोनोकार्डियोग्राम। ये 3 मेजर्स करते हैं, स्टडी करते हैं। इन 3 मेथड के द्वारा हम हार्ट साउंड को मेजर्स कर सकते हैं। आशा है हमारी वीडियो आपको ये पसंद आई होगी, और आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को बजाएं और वीडियो को शेयर करें, जिससे हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा फैलेगी तो हमको भी उसका और अच्छा मिलेगा। मैं और अच्छी वीडियो आपके सामने लेके आऊँगा। और कमेंट करना ना भूलें। तो ये चीज़ ध्यान रखना है। इसका क्वेश्चंस ये है, हार्ट साउंड है, हार्ट साउंड को डिस्कवर किसने किया था? तो ये कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। आपको हमारी वीडियो समझ में आई हो तो लाइक करें और रेड वाले को टच करें। तो हम नेक्स्ट वीडियो के साथ आपके साथ जल्दी आएंगे। तो इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।